Assalamu alaikum junior 1. Beta please open your English Nexus grammar. Today we are going to start our new topic unit number 5. It's on page number 14. So please beta open it. The topic is two sounds of S. आज हम बात करेंगे S की two sounds की. S has also two sounds. S की भी बेटा दो sounds होती हैं. One sound of S is like its own sound. ठीक है, जो इसकी एक sound है वो इसकी अपनी ही sound होती है. Own sound. The other sound of S is like that Z. अब जो S की दूसरी sound है वो होती है like Z. Z की sound उसमें आती है. Let's practice sound of S as S. अब हम सबसे पहले उस sounds की practice करेंगे जो उसकी S की अपनी own sound है. Like sun, sofa, salt, sandal, saw, स्कूल, सी सॉ. देखिए आप इसमें जो वर्ड है वो ऐसे ही स्टार्ट हुआ हुआ है और जो उसकी साउंड है वो भी एस ही है. मूव ऑन नेक्स्ट. साउंड ऑफ एस एस जी. अब हम देखते हैं कि जो स्टार्टिंग वर्ड एस होता है लेकिन उसकी साउंड जो है वो जी की आती है. तो लाइक रोज़. अब देखिए आर ओ एस ई स्पेलिंग जो है वो रोज़ के हैं लेकिन जब हम इसको पढ़ेंगे तो वर्ड आएगा रोज़. सनराइज, नोज़, इरेज़र, होज़, टोज़, गूज़, टॉर्टस. ठीक है, अगेन रोज़, सनराइज़. जब आप इसको वर्ड को बोलते हैं तो आपको खुद ब खुद ही आइडिया हो जाता है कि इसमें साउंड ऑफ एस ओन साउंड यूज़ हुई है या साउंड ऑफ एस की जी साउंड यूज़ हुई है. रोज़, सनराइज़, नोज़, इरेज़र, होज़, टोज़, गूज़, टॉर्टस. Beta, page number 15, part A. I am giving you this homework. How many sounds of S are there? You have to write two sounds. What is the one sound of S like? It's on. What is the other sound of S like? It's like Z. ठीक है, this is your homework. You have to do it on your book. Now come to the classwork. Speak each word. Write the sound of its sound, S sound under it. बेटा ये classwork है. इसको आपने साउंड्स को वर्ड को आपने पढ़ना है और देखना है कि उसमें साउंड एस आ रही है या साउंड जी आ रही है. लाइक सेल, सेल. तो देखिए इसमें कौन सी साउंड आ रही है? एस. एज. अब ए एस एस स्पेलिंग में तो एस है लेकिन जब हम इसको प्रोनाउंस करेंगे, जब हम इसको बोलेंगे तो साउंड आएगी जी की. माउस, एस साउंड. पोज, जी साउंड. डस्ट, एस साउंड. साउंड, एस साउंड. लूज, जी साउंड. टेस्ट, एस साउंड. choose, Z sound. Sock, S sound. Beta please do it A and B on your book. Alright, take good care of yourself. Thank you so much. Allah Hafiz.